जय जवान जय किसान। मेरा नाम खदीर धारूर से। अपनी वर्कशॉप पे एक इंजन आया, सामने में टूल बॉक्स होना बोल के बोला कस्टमर। ये कुबोटो ट्रैक्टर है, उसको सामने टूल बॉक्स बनाओ बोले। तो अपन क्या है 2 mm शीट में मार्किंग कर लेके ये कटिंग स्टार्ट कर दिए। जो पाने वगैरह रखने के लिए टूल बॉक्स होता सामने, वो टूल बॉक्स बनाने लगा। कस्टमर क्या है 2 इंजना लेके आया था, एक कुबोटो और एक जॉन डियर। तो ये 2 टूल बॉक्स होना वाला कस्टमर। ये पहले कुबोटो ट्रैक्टर का ये टूल बॉक्स है, इसकी शीट कटिंग हो रही। देखिए कटिंग हो गया एक टूल बॉक्स की। और एक दूसरा है ये जॉन डियर ट्रैक्टर का टूल बॉक्स। ये है वो ट्रैक्टर, इसको भी एक टूल बॉक्स बनाना है, यहाँ पे सामने सेट करना है यहाँ पे बना के। तो इसकी भी कटिंग स्टार्ट करें। हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे जो भी वीडियोस है उसको लास्ट तक देखिए। वर्कशॉप पे जो भी काम होते हैं मैं यूट्यूब पे आपके साथ शेयर करते रहता हूँ। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इस वीडियो को लास्ट तक देखिए।